हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने कीबोर्ड में टाइपिंग साउंड कैसे ऑन कर सकते हैं। यदि आप अपने कीबोर्ड में टाइपिंग साउंड को ऑन करना चाहते हैं तो फिर आज की इस वीडियो को पूरा देखें, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो बिना देर करे करते हैं वीडियो को स्टार्ट। अपने कीबोर्ड में टाइपिंग साउंड को ऑन करने के लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन में सेटिंग ऐप को ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करके एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन ढूंढ लेना है। एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन ढूंढने के बाद आपको इस एडिशनल सेटिंग वाले ऑप्शन पर टैप करना है। उसके बाद आपको इस लैंग्वेज एंड इनपुट वाले ऑप्शन पर टैप करना है। उसके बाद आपको इस मैनेज कीबोर्ड्स वाले ऑप्शन पे टैप करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कीबोर्ड या फिर जीबोर्ड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो सिंपली आपको उसके ऊपर टैप करना है। अगर आपको यहाँ पे ये ऑप्शन नहीं मिलता है तो सिंपली आपको बैक करके सेटिंग ऐप में ही इस सर्च वाले ऑप्शन पे टैप करना है। उसके बाद आपको कीबोर्ड में सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो सिंपली आपको इस सेटिंग वाले ऑप्शन पे टैप करना है। सेटिंग वाले ऑप्शन पे टैप करते ही आपके कीबोर्ड की सेटिंग ओपन हो जाएगी। अगर आपको कीबोर्ड में भी सेटिंग का ऑप्शन नहीं मिलता है तो आपको यहाँ पे कीबोर्ड या फिर जीबोर्ड टाइप कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कीबोर्ड या फिर जीबोर्ड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो सिंपली आपको उसके ऊपर टैप करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा प्रेफरेंसेस, तो सिंपली आपको इसके ऊपर टैप करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कीबोर्ड साउंड या फिर साउंड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। मेरे फ़ोन में यहाँ पे साउंड ऑन की प्रेस का ऑप्शन शो हो रहा है। अगर आपके फ़ोन में इनमें से कोई सा भी ऑप्शन शो होता है तो सिंपली आपको उसे यहाँ से ऑन कर लेना है। उसके बाद अगर आपको यहाँ पे वॉल्यूम का ऑप्शन शो होता है तो सिंपली आपको इसके ऊपर टैप करके इसे यहाँ से फुल कर लेना है। उसके बाद आपको इस ओके वाले ऑप्शन पे टैप करना है। ओके वाले ऑप्शन पे टैप करते ही आपके कीबोर्ड में टाइपिंग साउंड ऑन हो जाएगा। उसके बाद आप अपने कीबोर्ड में जो भी टाइप करेंगे तो आपको टाइपिंग साउंड सुनने को मिलेगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, और आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलता हूँ मैं आपको अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।